So today I am sharing a very interesting video. You can say this video is really important for all the students. And I welcome you all to the Topaz Academy YouTube channel once again. So today I am sharing a very interesting video. You can say this video is really important for all the students. Whether you are preparing for any competitive exam or any sort of exam, whether you are preparing for IIT, JEE, NEET, any exam, this video is especially for students, I must say that. So ये video students के लिए ज़्यादा important है. कैसे उनको strategies बनानी है, कैसे time manage करना है, time management हम सीखेंगे इस video में. क्या क्या distraction आपने हटाने हैं अपने studying journey से, ताकि आप अच्छा स्कोर सकें, अपने डेडिकेटेड तरीके से, एक प्रॉपर तरीके से कंसंट्रेट करके आप स्टडीज़ पे फोकस कर सकें. सो दिस वीडियो इज स्पेशली फॉर दिस सेशन, राइट? सो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट हाउ स्टूडेंट्स फोकस वाइल स्टडिंग. सो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो इफेक्ट करते हैं स्टूडेंट्स की स्टडीज़ को, कुछ आउटर, कुछ इनर, बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं कि किसी न किसी तरीके से स्टूडेंट अपनी जर्नी के दौरान बहुत सारी चीज़ों को फेस करते हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, आती हैं, कंसंट्रेट नहीं कर पाते, बहुत सारे इश्यूज होते हैं. तो इन पे हम बात करेंगे, हम किस किस तरीके से इन चीज़ों से दूर रह सकते हैं, सो दैट वी कैन अचीव आवर गोल इन अ वेरी गुड वे, राइट? सो हेयर आर सम पॉइंट्स आई एम डिस्क्राइबिंग एंड आई विल इलस्ट्रेट ऑल्सो. सो फर्स्ट ऑफ ऑल दिस पॉइंट्स मेंशंस दैट फर्स्ट ऑफ ऑल द पॉइंट इज create a dedicated study space. So a student should acquire, a student should have a proper study space where he or she can concentrate in a good way. So concentration very much important during the student journey. Aap student hai, concentration is really important, dedicated and a dedication way also, right? So ek aisa environment choose kare, ek aisa place choose kare jahan pe aap proper tarike se स्टडीज पे कंसंट्रेट कर पाएं, डेडिकेशन के साथ आप पढ़ पाएं. सो यू शुड हैव अ डेडिकेटेड स्टडी स्पेस. देन सेकंड आप स्टेटमेंट स्टेट्स दैट सेट अ क्लियर गोल्स फॉर ईच सेशन. वेदर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर शॉर्ट टर्म गोल्स, वेदर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर लॉन्ग टर्म गोल्स, यू शुड हैव अ प्रॉपर सेट ऑफ क्लियर गोल्स. If you are able to achieve your short-term goals, then only you can think or you can achieve your long-term goals in a very really easy way. Then third statement states that use a schedule or timetable. अगर हम पहले की बात करें, primary schools की बात करें, हम जब schools में थे, so we have a proper schedule and timetable. हर दिन का Monday to Saturday तक लेकर अलग अलग timetable हुआ करता था. हर subjects के लिए 45 minutes slot हुआ करते थे. English को 45, Maths को 45, Science को 45. हर आपका पीरियड 45 मिनट्स का होता था. व्हाट डज इट मीन? इट मींस हर सब्जेक्ट को हमने प्रॉपर टाइम दिया, थ्रू आउट द वीक हमने दिया उस टाइम. तो एक प्लानर बन जाता है, उसी हैबिट में हम अपनी चीज़ों को कंटिन्यू करते हैं. सो इन दिस लाइफ, इन दिस स्टूडेंट लाइफ ऑल्सो, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, वेदर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर IIT, JEE, NEET, बोर्ड एग्जाम, एनी एग्जाम, स्पेशली स्टूडेंट्स कैन थिंक अलॉट फॉर दिस. So you should have a proper schedule or timetable so that you can manage your time, you can manage your subjects accordingly so that you can score well. And then another statement states that take regular breaks or you can follow Pomodoro technique. So here I am mentioning a term which is called Pomodoro technique. What does Pomodoro technique means? So bahut sare bachcho ko bhi nahi pata hoga that what is this Pomodoro technique. If I explain this, the Pomodoro technique states that if a student is continuously studying for 25 to 30 minutes without any break, but after 25 to 30 minutes of continuously studying, he or she can take a minutes of 5 minutes only. This is called Pomodoro technique. Pomodoro technique mein hota kya hai? Ek bar phir se bata lete hain. कि अगर कोई बच्चा 25 से 30 मिनट तक रेगुलरली कंटिन्यूसली पढ़ रहा है विदाउट टेकिंग एनी ब्रेक, कोई भी ब्रेक नहीं ले रहा है उसमें, बट हाँ 25 से 30 मिनट जो वो पढ़ रहा है वो कंटिन्यूसली डेडिकेशन और बहुत ही फोकस के साथ पढ़ेगा, उसके बाद वो 5 मिनट का ब्रेक ले सकता है. इन 5 मिनट के ब्रेक में ऐसा नहीं है कि बच्चा सो जाए या बेड पर लेट जाए, नहीं. इन दिस 5 मिनट ऑफ ब्रेक यू शुड हैव टू रिलीज योर मेंटल स्ट्रेस. यू कैन टेक अ स्लो वॉक और अ स्मॉल वॉक ऑल्सो, or you can like do a some sort of activity just for 5 minutes, I'm saying, not more much than. Then we have another statement that engage in active learning. You should always focus on active learning.
सो ऐसी ऐसी चीज़ों को चूज कीजिए जो कुछ ना कुछ सिखाएं आपको, ऐसी एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करिए दैट यू दे कैन टीच यू समथिंग वेरी इफेक्टिव. Fine. Then another point is eliminate distractions. Distraction can be any type. Nowadays, distractions mainly coming from phones, your social media, your internet. Many sort of activities are going on the social media platforms. So you have to remove all these distractions, your phones, your internet. Not internet. Internet can help you in many good ways also. But there are some bad ways, bad side of internet is there also, na? So if you are using that internet in a good way, it can help you a lot in a good way also. So you have to remove all this, like your phones, your social media. You have to eliminate all these distractions if you want to score well or if you want to focus in a very good way on your studies. Then another point is take care of your physical well-being. अपनी सारी वीडियोस में हम बताते रहते हैं कि एक स्टूडेंट को अपनी स्टूडेंट जर्नी में फिजिकली मेंटली दोनों तरीके से फिट होना पड़ेगा. अगर आप मेंटली फिट हैं देन यू कैन क्लियरली डू तो यू कैन ईजिली फोकस्ड ऑन योर गोल्स. आप अपनी स्टडीज पर अच्छे से ध्यान दे सकते हैं, अच्छे से डेडिकेटेड तरीके से पढ़ सकते हैं, अच्छे से फोकस कर सकते हैं अगर आप मेंटली फिट हैं. फिजिकली फिट तो आपने होना ही होना है. तो स्टूडेंट लाइफ शुड बी मेंटली एंड फिजिकली फिट. That means student is should be physically and mentally well being. Then your last point is visualize success. अगर कोई बच्चा कोई भी स्टूडेंट सारे पॉइंट्स को अच्छे से फॉलो करता है, प्रॉपर स्पेस प्रोवाइड करवा करता है अपने खुद के लिए, अच्छा एनवायरमेंट क्रिएट करता है स्टडी के लिए, छोटे छोटे गोल्स बनाता है ताकि वो लॉन्ग टर्म गोल्स अचीव कर सके, प्रॉपर स्केड्यूल और टाइम टेबल लेता है, रेगुलर ब्रेक्स लेगा, अच्छे तरीके से फॉलो करेगा, लर्निंग में अच्छे से ध्यान देगा, एक्टिव लर्निंग आई मस्ट से, देन ये सारे डिस्ट्रैक्शंस को अपने को दूर रखेगा खुद से, अपनी फिजिकल वेलबींग, मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ का अच्छे से ध्यान रखेगा, देन अल्टीमेटली दे कैन अचीव देयर गोल्स वेदर दे आर फ्रॉम एनी सोर्स. कोई भी उनका गोल्स हो वो उनको अच्छे से अचीव कर सकते हैं इन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए. तो इस वीडियो में हमने यही बात की कि बहुत सारे बच्चे, बहुत सारे पेरेंट्स का ये डाउट्स होते हैं, बहुत सारे पेरेंट्स के ये क्वेरीज होती हैं कि हमारा बच्चा या मैम हम लोग 10 से 15 मिनट कंटिन्यूअसली बैठ के पढ़ ही नहीं पाते, हम डिस्ट्रैक्ट हो जाते हैं बहुत सारी एक्टिविटी, वेदर देयर इनर एक्टिविटीज और आउटर एक्टिविटीज, फोन भी हो सकता है, भीड़ हो सकती है, शोर हो सकता है. तो कैसे हम खुद की चीज़ें दूर रख सकते हैं, तो ये सारे पॉइंट्स हैं. आप अच्छे से इनको देख सकते हैं, अच्छे से इनको फॉलो कीजिए, तो होपफुली ये आपको बहुत अच्छे तरीके से आप अगर इनको यूज़ करेंगे देन यू कैन डू वेरी मच बेटर इन योर स्टूडेंट लाइफ. सारी चीज़ें आप अच्छे से फोकस कर पाएंगे, अच्छे से डेडिकेटेड तरीके से आप स्टडीज़ कर पाएंगे, बहुत अच्छे तरीके से आपको ये हेल्पफुल रहेंगे. तो ये तो सारे पॉइंट्स आपको हो गए. अगर इसके अलावा आपको और कोई और क्वेरी है टॉपर्स एकेडमी के रिगार्डिंग, आप यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, बहुत सारी वीडियोस आपको उसमें देखने को मिल जाएंगी. आप चाहें तो इस कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं विच इज़ 7827048964. यू कैन कॉल एनी टाइम. आपका कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है, यू कैन कॉन्टैक्ट एनी टाइम और यू कैन विजिट आवर टॉपर्स अकेडमी वेबसाइट विच इज़ www.toppersacademy.app. So all the information, whether you are having any sort of query, you can come to Toppers Academy portal or Toppers Academy website to resolve your queries, right? So I hope this video can help you and you can easily dedicate yourself or focus on your studies in a good way. Thank you so much.